दोस्तों आखिर क्यों हमारे सभी देवी और देवताओं पशु पक्षियों को ही अपने वाहन के रूप में प्रयोग करते हैं, चलिए जानते हैं। नंबर 1, नंदी, जो हमारे महादेव के वाहन है। दोस्तों नंदी जो कि बैल एक बहुत ही ज्यादा सीधा और मेहनती पशु होता है, जिसके कारण जो भी व्यक्ति सीधा स्वभाव और मेहनती होता है, महादेव की कृपा उन पर सदा बनी रहती है। नंबर 2, उल्लू, जो कि लक्ष्मी जी का वाहन है। दोस्तों उल्लू रात में भी जागता है और मेहनत करता रहता है, और दोस्तों मेहनत करने वालों को ही लक्ष्मी मिलती है। नंबर 3, चूहा, जो कि गणेश जी का वाहन है। और दोस्तों चूहा बिना कारण ही सारी वस्तु को कुतर डालता है और उसे काट डालता है। और दोस्तों इतने शैतान जानवर की सवारी तो केवल और केवल गणेश जी ही कर सकते हैं।